बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ़ हसन और आप देख रहे हैं टेस्ट बाय हसन। तो आज हम लेकर आए हैं जी बहुत आसान और बिल्कुल इजी रेसिपी। चिकन करी की ये रेसिपी है। चिकन का सालन बिल्कुल बेसिक रेसिपी है। इसके लिए हमने हाफ़ के जी चिकन ले लिया है, 2 मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, 1 मीडियम साइज़ का प्याज है, इसको हमने स्लाइसिस में इस तरह से कट कर लिया है। 2 टेबल स्पून लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है। मसालों में जो चीज़ें जाएंगी उसमें ये आप देख सकते हैं। 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर है, 1 टीस्पून ज़ीरा है, साबुत ज़ीरा, और 1 टीस्पून के करीब ये मिक्स गरम मसाला है। इसको बनाना शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं जी मज़ेदार किस्म की चिकन करी, चिकन का सालन कैसे बनेगा। अच्छा जी, चिकन करी, चिकन का सालन हमने बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन ले लिया है। इसमें हमने हाफ कप से थोड़ा सा कम कुकिंग ऑयल ऐड कर देने। अच्छा जी, कुकिंग ऑयल हमारा थोड़ा सा गर्म हो चुका है। इस टाइम पर इसमें हमने ये 1 टीस्पून के करीब ज़ीरा है, ये डाल देना है सबसे पहले, और इसको हमने तकरीबन 10 सेकंड तक फ्राई करना है। अच्छा जी, ज़ीरा हमने फ्राई कर लिया, तकरीबन 10 से 15 सेकंड सिर्फ फ्राई करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना। अब इसमें ये प्याज डाल देंगे, एक मीडियम साइज़ का प्याज है, ये इसमें डालेंगे। और इसको हमने फ्राई करना है जब तक ये लाइट गोल्डन कलर इसकी नहीं आ जाता। अच्छा जी, ये देखें प्याज हमारा लाइट गोल्डन हो चुका है, फ्राई हो चुका है। अब इस टाइम पर हमने इसमें 2 टेबल स्पून के करीब ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है, ये डाल देना है इसमें, और तकरीबन 30 सेकंड तक हमने इसको भी फ्राई करना है। अच्छा जी, तकरीबन 30 सेकंड तक हमने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट को फ्राई कर लिया है। अब इस टाइम पर हमने ये इसमें चिकन ऐड कर देना है। बिल्कुल सिंपल और बेसिक रेसिपी है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त निकल कर आएगा। आप इस तरह ही यही स्टेप फॉलो करके इसको बनाएं तो आपको मज़ा आएगा। और चिकन को हमने फ्राई करना है तकरीबन 1 से 2 मिनट प्याज और लहसुन अदरक के साथ। तकरीबन 2 मिनट तक हमने चिकन को फ्राई कर लिया है। चिकन का कलर आप देख सकते हैं इस तरह हल्का हल्का गोल्डन हो गया है। अब इस टाइम पर हमने इसमें ये टमाटर हैं 2 मीडियम साइज़ के स्लाइस चॉप किए हुए हैं, हमने इसको ये डाल देंगे इसमें, और इसको मिक्स करेंगे। टमाटर डालने के बाद ये मसाले जो आपको दिखाए थे शुरू में, ये सारे मसाले भी इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। अब इसको हमने कवर करके तकरीबन 5 मिनट के लिए दम पे रख देना है। अच्छा जी, चिकन को हमने 5 मिनट के लिए दम पे रख दिया था। अब इसको चेक करते हैं। टमाटर हमारे ये देखें बिल्कुल मैश हो चुके हैं। अब इसकी तकरीबन 2 से 3 मिनट हमने हाई फ्लेम पे बुनाई करनी है, फिर इसमें पानी ऐड करेंगे। रेसिपी आप ज़रूर फॉलो किया करें। चिकन तो सभी बना सकते हैं, कोई मुश्किल रेसिपी नहीं है। हमने आपके साथ बिल्कुल ऐसी रेसिपी शेयर की है कि आपको मज़ा आएगा चिकन खाने का। टेस्ट भी आना चाहिए ना, चिकन पका हुआ है तो अगर आप किसी को खिलाएं या आप खुद खाएं तो आपको मज़ा आए। तो इसकी हमने 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पर बुनाई करनी है। अच्छा जी, तकरीबन 2 से 3 मिनट हमने चिकन की अच्छे से बुनाई कर ली है, हर चीज़ अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हमने 1 गिलास पानी का ये डाल देना है, इसको मिक्स करेंगे। ये हमने पानी इसलिए ऐड किया है कि चिकन भी हमारा अच्छे से गल जाए और थोड़ी सी ग्रेवी भी हमारी बन जाए। 1 से 1.5 गिलास आप पानी इस टाइम पर ऐड कर सकते हैं। हमने 1 गिलास ऐड किए और इसको हमने अब 15 मिनट के लिए कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है, दम वाली फ्लेम पे। ये रेडी हो जाए फिर आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, तकरीबन 15 मिनट हमने चिकन को लो फ्लेम पर कुक कर लिए। अब इसको चेक करते हैं। ये देखें माशाल्लाह हमारा चिकन बन के रेडी हो चुका है। चिकन करी, चिकन का सालन, जो भी आप इसे कहना चाहें कह सकते हैं। ये देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त किस्म का ये चिकन ग्रेवी बन के रेडी हुई है। अभी प्लेट में निकाल के सर्व करके आपको दिखाते हैं।
अच्छा जी, ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म की हमारी चिकन करी बन के रेडी हो चुकी है। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो मिलेंगे इंशाल्लाह फिर किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।